धन्यवाद, बहुत बहुत आशीर्वाद। कहोगे क्यों? क्योंकि इतना बड़ा जो कार्य है ये सब से फिर ये कार्य जो है ये संभव हुआ है ना। बड़े भाग्यशाली हो तुम लोग, बड़े भाग्यवान हो, क्योंकि नहीं जो चोर डकैत होते हैं ना उनके भी 10 बच्चे और हमसे और आपसे अच्छे जो सुपर होते हैं वो 12-12 बच्चे पैदा करते हैं। कोई बड़ी बात नहीं, चोर डकैत भी कमा लेते हैं, लेकिन सत्य समागम हरि कथा ये बहुत बड़ी बात है, थोड़ी नहीं बहुत बड़ी बात है। जब भगवान की अतिशय कृपा बरसते किसी न किसी को निमित्त बना करके किसी न किसी को निमित्त बना करके ये कार्य जो है ये संभव होता है। क्यों?